for our meeting. Before venturing into any activity, I request Shloki, Vidya, Yashika, and Anusha to render their invocation song, please. Invitees, students, and members of the media. Today is a historic day in the annals of the University of Computer Sciences, GPVK Campus, Bangalore. On the eve of celebrating the Golden Jubilee of its fruitful service, the university is hosting the most prestigious 107 Indian sections. Human audience from Germany and Israel, and friends from the media. At the outset, let me extend a very hearty welcome to all of you in this very beautiful, very prestigious Science City, Bangalore, on behalf of all the scientists of the country and my ministry and of course our Prime Minister. And also wish you a very, very happy new year. I was just wondering that this gathering of scientists, it is probably the only gathering in the whole country which starts its new year every year, year after year, with the blessings of the Honorable Prime Minister of the country. Karnataka has been the hub of science and technology. On this occasion, I would like to mention that Karnataka was one of the first states to establish the S&T Council in the country, to implement science and technology from local needs to the state. Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji to launch the ice cream portal for this. Dr. Harshvardhan ji, participants of this Esteemed Science Congress from India and abroad, students of science, friends, to begin with, I wish you all a happy 2020. May this year be marked by prosperity in your life and productivity in your lives. I'm particularly happy that one of my first programs in the start of a new year and new decade is linked to science, technology and innovation. This program is happening in Bangalore, a city associated with science and innovation. The last time I had come to Bangalore was when the eyes of the nation were set on Chandrayaan 2. That time, the manner in which our nation celebrated science, our space program and the strengths of our scientists will always be a part of my memory. Friends, Bangalore, the city of gardens, is now
a wonderful field for startups. The world is coming to innovate here. Research and development का एक ऐसा ecosystem इस शहर में विकसित किया है जिससे दुनिया हर युवा scientist, हर innovator, हर engineer का सपना होता है. लेकिन इस सपने का आधार क्या? सिर्फ अपनी प्रगति है, अपना कैरियर है? जी नहीं, ये सपना जुड़ा हुआ है देश के लिए कुछ दिखाने की भावना से, अपनी अचीवमेंट को देश की अचीवमेंट बनाने से. एंड हेंस व्हेन यू स्टार्ट ईयर 2020 विथ पॉजिटिविटी and optimism of science and technology driven development, we take one more step in fulfilling our dream. Friends, I have been told that India has gone up to third position globally in the number of peer-reviewed science and engineering publications. It is also growing at a rate of about 10% compared to around 4%, which is the global average. I'm also happy to learn that India's ranking has improved in the innovation index to 52. Our programs have created more technology business indicators in incubators in the last 5 years than in the previous 50 years. I congratulate our scientists for this achievement. Friends, the growth story of India depends on its success in the science and technology sector. There is a need to transform the landscape of Indian science, technology and innovation. My motto for the young scientist is, this country is innovate, patent, produce and prosper. The four steps will lead our country towards faster development. If we innovate, we will patent and that in turn we will make our production smoother. And when we take this product to the people of our country, I'm sure they will prosper. Innovation for the people and by the people is the direction of our new India. Friends, new India for technology bhi chahiye aur logical temperament bhi, taki hamare samajik aur aarthik jeevan ke vikas ko हम नई दिशा दे सकते. मेरा यह हमेशा से मत रहा है कि भारत के समाज को जोड़ने का काम अवसरों की समानता वाले में साइंस और टेक्नोलॉजी की बड़ी भूमिका. अब जैसे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के विकास में भारत में ही बन रहे सस्ते स्मार्टफोन और सस्ते डेटा ने एक बहुत बड़ी प्रिविलेज को खत्म किया. इससे आज सामान्य से सामान्य नागरिक को भी विश्वास हुआ है कि वो अलग नहीं, वो भी सीधा सरकार से कनेक्टेड है, उसकी आवाज सीधे सरकार तक पहुंच रही है. ऐसे ही परिवर्तनों को हमें और प्रोत्साहित करना है, मजबूत करना है. साथियों, इस बार आपने रूरल डेवलपमेंट में साइंस और टेक्नोलॉजी की भूमिका पर चर्चा रखी है, इसलिए मैं इसी क्षेत्र की थोड़ा और विस्तार से बात करूंगा. बीते 5 वर्षों में रूरल डेवलपमेंट को देख के सामान्य मानवी ने महसूस किया है, अनुभव किया है. स्वच्छ भारत अभियान से लेकर आयुष्मान भारत तक दुनिया की सबसे बड़ी योजनाएं जो आज इफेक्टिव डिलीवरी के लिए
सराही जा रही है, उनके पीछे की ताकत अगर कोई है तो वो है टेक्नोलॉजी और गुड इफेक्टिव गवर्नेंस के लिए हमारी प्रतिबद्धता। साथियों, आज देश में गवर्नेंस के लिए जितने बड़े पैमाने पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ। कल ही हमारी सरकार ने, मेरा तुमकुर पर कार्यक्रम था, देश के 6 करोड़ किसानों को एक साथ पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा ट्रांसफर करके एक रिकॉर्ड कायम किया। ये सब कैसे हुआ, ये संभव कैसे होता है? क्योंकि आधार एनेबल्ड टेक्नोलॉजी की मदद से ये काम आसान हो गया। साथियों, अगर देश के हर गांव तक, गरीब परिवार तक शौचालय पहुंचा, बिजली पहुंची, तो ये टेक्नोलॉजी के कारण ही संभव हो पाया। ये टेक्नोलॉजी है जिसके कारण सरकार उन 8 करोड़ गरीब बहनों की पहचान कर पाई जिनका जीवन लकड़ी के धुएं में बर्बाद हो रहा था। टेक्नोलॉजी के उपयोग से लाभार्थी की पहचान तो हुई ही, साथ ही नए डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर कहां और कितने बनने हैं ये भी हम बहुत ही कम समय में तय कर पाए। आज गांव में सड़कें समय पर पूरी हो रही हैं, गरीबों के लिए 2 करोड़ से ज्यादा मकान अगर समय पर तैयार हो पाए हैं तो इसके पीछे टेक्नोलॉजी की ताकत है। जियो टैगिंग और डेटा साइंस का उपयोग होने से अब प्रोजेक्ट की गति और तेज हुई है। रियल टाइम मॉनिटरिंग की व्यवस्था से योजना और लाभार्थी के बीच का गैप अब खत्म होने लगा है। समय पर काम पूरा होने से कॉस्ट ओवरन और अधूरे प्रोजेक्ट को पास करने की जो शिकायत आती थी वो भी अब खत्म हो रही है। फ्रेंड्स, वी आर कंटिन्यूइंग आवर एफर्ट्स इन द मार्केट विदाउट बीइंग एट द मर्सी ऑफ द मिडल मैन। डिजिटल टेक्नोलॉजी, ई कॉमर्स, इंटरनेट बैंकिंग एंड मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज आर असिस्टिंग रूरल पॉपुलेशन सिग्निफिकेंटली। टुडे फार्मर्स आर गेटिंग द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन अबाउट द वेदर एंड फोरकास्ट एट द फिंगर टिप थ्रू मेनी ई गवर्नेंस इनिशिएटिव्स। साथियों, भारत के विकास में, विशेष तौर पर ग्रामीण विकास में, टेक्नोलॉजी की उपयोगिता को हमें और व्यापक बनाना है। आने वाला दशक भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी आधारित गवर्नेंस के लिए एक डिसाइसिव समय होने वाला है। विशेष तौर पर कॉस्ट इफेक्टिव एग्रीकल्चर और फार्म टू कंज्यूमर के बीच के सप्लाई चेन नेटवर्क को लेकर अभूतपूर्व संभावनाएं टेक्नोलॉजी लाने वाली है। इसका सीधा लाभ गांव को होने वाला है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को होने वाला है। आप सभी को ये भी जानकारी है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में हर घर जल पहुंचाने के लिए एक बहुत बड़ा अभियान जल जीवन मिशन शुरू किया गया है। इस अभियान की ताकत भी टेक्नोलॉजी। अभी आपका दायित्व है कि पानी की रिसाइकलिंग और रीयूज के लिए प्रभावी और सस्ती टेक्नोलॉजी कैसे विकसित करें। जल शक्ति एक प्रकार से वाटर गवर्नेंस आपके लिए एक नया फ्रंटियर। घर के भीतर से निकलने वाले पानी को खेतों में सिंचाई के लिए उपयोग कर पाए। हमें ऐसे बीज भी तैयार करने होंगे जो पोषण से भी भरपूर हो और पानी का उपयोग कम करें। देश भर में जो सॉयल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं उस
डेटा का उपयोग रोजाना की खेतीबाड़ी के काम में कैसे हो, इस पर भी नए सिरे से विचार करना होगा। सबसे अहम ये कि सप्लाई चेन में जो नुकसान हमारे किसानों को होता है, उसे बचाने के लिए तकनीकी समाधान बहुत ही जरूरी है। साथियों, गांव की अर्थव्यवस्था की एक और अहम कड़ी है हमारे लघु और मध्यम उद्योग यानी एमएसएमई। बदलते हुए समय में इनकी मजबूती भी आप सभी साथियों से जुड़ी हुई है। अब जैसे सिंगल यूज प्लास्टिक की ही बात लीजिए, देश ने सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्ति पाने का संकल्प लिया ताकि अपने पर्यावरण को, हमारे पशुओं, हमारी मछलियों को, हमारी मिट्टी को हम बचा सकें। लेकिन प्लास्टिक का सस्ता और टिकाऊ और कुछ नया विकल्प तो आपको खोजना होगा। मेटल हो, मिट्टी हो या फिर फाइबर, प्लास्टिक का विकल्प आपकी प्रयोगशाला से ही निकलेगा। प्लास्टिक वेस्ट के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट से मेटल को निकालें और उसके रीयूज को लेकर के हमें नई तकनीक, नए समाधान की जरूरत है। आप जो समाधान देंगे वो समाधान हमारे लघु उद्योग, हमारे मिट्टी के कलाकार, लकड़ी के कलाकार बाजार में उतार पाएंगे। इससे पर्यावरण भी बचेगा, लघु उद्योगों का विकास भी होगा। साथियों, गांवों में ग्रीन, सर्कुलर और सस्टेनेबल इकोनॉमी के लिए, ग्रामीण अर्थव्यवस्था के लिए समर्पित स्टार्टअप के लिए व्यापक संभावनाएं हैं। फसलों के अवशेष और घरों से निकलने वाला कचरा भी प्रदूषण और गंदगी को लेकर चुनौती पैदा कर रहा है। इस वेस्ट को भी हमें वेल्थ में बदलने के लिए तेजी से कोशिश करनी होगी। हमारा प्रयास है कि साल 2022 तक हम कच्चे तेल के आयात को कम से कम 10% कम कर सकें। लिहाजा बायोफ्यूल, इथेनॉल निर्माण के क्षेत्र में स्टार्टअप के लिए बहुत संभावनाएं हैं। ऐसे में इंडस्ट्री आधारित रिसर्च को हमें अधिक प्रोत्साहन देकर हर स्टेक होल्डर को के उसके बीच में संवाद को हमें विकसित करना होगा। याद रखिए, आपका यही योगदान भारत को $5 trillion इकोनॉमी बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाए। फ्रेंड्स, देयर इज अ नीड फॉर रिवॉल्यूशन इन टेक्नोलॉजी असिस्टेड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। कैन यू फाइंड फार्मर सेंट्रिक सॉल्यूशन टू द प्रॉब्लम ऑफ स्टॉक मनी फॉर इंस्टेंस? कैन यू ऑल्सो रिडिजाइन अवर ब्रिज स्कीम्स फॉर रिड्यूस एमिशन and greater energy? We need to find quicker and faster solutions to the problem of clean supply around the country.